बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अरहम नवीद और अरहम बर्ड्स प्लानर्स चैनल में आपको वेलकम करता हूं। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट इशू कि हमारे बर्ड्स बीमार हैं। अब हम इस वीडियो में अपने बर्ड्स केजेस की क्या केयर करें कि हमारे बर्ड्स मैक्सिमम बीमारियों से बच सकें। तो आज इसी मसले का सलूशन इस वीडियो में देखेंगे। अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। तो व्यूअर्स, अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरा ये क्वेश्चन है कि क्या आज आपने सूरह इखलास और दुरूद इब्राहिम पढ़ा? अगर नहीं पढ़ा तो काइंडली पढ़ लीजिएगा। तो हमने अपने बर्ड्स को बीमारियों से बचाना है। सबसे पहली चीज़, फॉर एग्ज़ाम्पल आप परिंदे नए ख़रीद कर लाए हैं। जब भी आप परिंदा नया ख़रीद कर लाएं तो आपके पास पहले से कोई परिंदा मौजूद नहीं है, तो आपने जिस केज में रखना है कोशिश करनी है वहाँ पर आपने डिटोल का स्प्रे कर देना है। तरीक़ेकार क्या है? लीटर पानी में आप 5-6 ड्रॉप से डिटोल के डाल लें और उसको सारी जगह जो है वो स्प्रे कर दें जहाँ जहाँ आपके बर्ड्स ने बैठना है। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि बर्ड्स जो है वो बीमारियों से बच सके। जो जरासीम छुपे हुए हैं वो मर जाए या भाग जाए। अब जब वो पिंजरा ड्राई हो जाए, खुश्क हो जाए, आप अपने परिंदे को शिफ्ट कर दें। दूसरी चीज़ तरफ आता हूँ, अगर आपके पास पहले से परिंदे मौजूद हैं लेकिन आप बाहर से और ख़रीद कर लाए हैं, उन्हें हरगिज़ इकट्ठा ना रखें। हो सकता है उसके अंदर कोई वायरस हो जो आते ही शिफ्ट हो जाए। कम से कम 2 से 3 दिन अपने बर्ड को अलग रखें। अलग रखने के बाद अपने बर्ड को जो आप नया ख़रीद कर लाए हैं एंटीबायोटिक की जो है वो डोज़ दें। वो क्या तरीक़ेकार है? टेरामाइसिन या डॉक्सीसाइक्लिन या मिलता जुलता कोई भी फार्मूले में कैप्सूल ले लें एंटीबायोटिक, उसको लाकर 1 लीटर पानी में उसका पाउडर 1 कैप्सूल का निकाल कर मिक्स कर लें और उसको 3 दिन अपने परिंदों को जो नए लाए हैं फ्रेश बना कर देते रहें। फ्रेश बना कर दे, पूरा दिन रखें, निकाल दें, रात को ताज़ा पानी रख दें, फिर सुबह वो मेडिसिन बना कर रख दें। वो इंशाल्लाह 3 दिन में हर मसला हल हो जाएगा और अपने पुराने वाले परिंदों से नए वाले परिंदों को ज़रा फासले पर रखना है। जरासीम जो है वो उड़ कर भी हवा के साथ आ सकता है। 2 चीज़ें हो गई। तीसरी चीज़, आप केज की सफाई कर रहे हैं। अब केज की सफाई को इस तरह करना है कि वहाँ पर नमी ना रहे। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब केज के अंदर नमी रहेगी ना, बीमारी पैदा हो जाएगी। ये बात आपने जहन में रखनी है। तो तरीक़ेकार क्या? केज को मुकम्मल साफ़ करें। साफ़ करने के बाद उस पर सेम डिटोल का जो है वो स्प्रे कर दें। स्प्रे करने के बाद उसको ड्राई होने दें। जब वो ड्राई हो जाए तो वापस अब वो बर्तन जो आपने बनाए हुए हैं वो रख दें, तो इंशाल्लाह बेहतरी आ जाएगी। अमूमन फर्श पर जहाँ पर इनकी ड्रॉपिंग वगैरह मोशन वगैरह होते हैं वहाँ पर ये मसले क्रिएट होते हैं। तो केज के अंदर नमी, गीलापन हरगिज़ ना हो, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम 4th टिप की तरफ आते हैं तो अपने बर्ड्स को हरगिज़ ऐसे माहौल में ना रखें जहाँ पर पहले भी बर्ड रह रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आपके जो है वो थोड़े फासले पर मुर्गियाँ हैं या आपने साथ वाले घर में जो मुर्गियाँ हैं काफ़ी बड़ा फार्म है, काफ़ी बड़ा, 5, 7, 8, 10 की बात नहीं कर रहा, या बर्ड्स हैं काफ़ी ज़्यादा मिकदार में है। तो जहाँ पर ज़्यादा मिकदार बर्ड्स के होते हैं वहाँ बीमारी के आने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं। तो कोशिश करनी है कि अगर आपके इर्द गिर्द ऐसा कोई इन्वायरमेंट है जहाँ पर ज़्यादा बर्ड्स हैं लेकिन आपके पास कम है, तो वहाँ से फासले पर अपने परिंदे को रखना है, दूर रखना है। कोई और जगह सेलेक्ट कर लेनी है कि बीमारी उड़ के वायरस अटैक ना कर दे यहाँ पर आकर। तो जो है वो जगह थोड़ी फासले पर आपने रखनी है। बाज़ औक़ात 1 दीवार का फासला होता है, बाज़ औक़ात 5-6 फुट का फासला होता है दीवार के बावजूद। तो इस चीज़ से हमने बचना है। ये जो टिप्स हैं ये आपके बर्ड्स को इंशाल्लाह बीमारी से महफूज रखेंगे। अब जो नेक्स्ट है वो एंटीबायोटिक है। वो आप अपने बर्ड्स को मौसम की तब्दीली में या सुस्ती में लाजमी देते रहें। एंटीबायोटिक डॉक्सीसाइक्लिन, टेरामाइसिन, कोई भी मिलता जुलता आप कैप्सूल लेकर अपने बर्ड्स को 1 लीटर पानी में 1 कैप्सूल का पाउडर मिक्स करके 2 दिन की वैक्सीन करवा दें। वो तरीक़ेकार यही है, पानी में डालकर जो है वो 1 लीटर पानी में 1 कैप्सूल का पाउडर डालकर उसको आपने बाउल में रख देना है और वो जो बाउल है वो आपने केज में रख देना है, वो खुद पी लेंगे।
तो इससे आपके बर्ड्स इंशाल्लाह स्ट्रॉन्ग रहेंगे। इसके अलावा अगर आप हमारे से मेडिकल बॉक्स मंगवाना चाहें जिसमें 4 ड्रॉप्स, 1 कैल्शियम ब्लॉक और 1 पेज है जिसमें सारी डिटेल है, वो आपको हम डिलीवर कर सकते हैं, जिससे आपके बर्ड्स इंशाल्लाह हेल्दी भी रहेंगे, सेहतमंद रहेंगे और जल्द अज जल्द ब्रीड में भी आएंगे। वो सारा बॉक्स जो है वो आप तक होम डिलीवरी फ्री होगी। जस्ट जो बॉक्स के चार्जेस हैं वो 500 रुपये है, वो आपको होम डिलीवरी फ्री मिलेगी। तो अगर आप ऑर्डर करना चाहें तो 0347 442 111 7 मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है। व्हाट्सएप या कॉल आप करके मेरे से ऑर्डर करवा सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। थैंक यू सो मच। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।